अब थाने एक बहुत जोर की बात बताऊं, कान खोल कर सुन लीजिए, थाके जिंदगी भर काम आवेली, थाने कोई को नहीं बताओ लो। अगर पशु के ढंडा के कोई भी प्रकार की किया की भी तकलीफ होगी, एक चीज थाके कन जरूर होनी चाहिए, ढंडाला डॉक्टर का नंबर, ताकि आप टाइम पर बिल फोन कर लिया, वो टाइम पर आ जाए तो अपना ढंडा को इलाज हो जाए। 50-60 हजार की टाट में कौन लागे। एक बात और, बकरी ने कुजात बोल रही है और वह बहुत समझदार जीव है।